खांसी दूर करने का यंत्र। यदि किसी भी कारण से किसी को बहुत तेज खांसी हो रही हो, फ़ायदा नहीं आ रहा हो, तो इस यंत्र को पीपल की लकड़ी से, सिंदूर से, कागज़ पर बनावें और सूखने पर लाल कपड़े में बांधकर रोगी के गले में पहनावें। जल्द रोग से मुक्ति मिलेगी।